नमस्कार दोस्तों, यूनिक सर्विस में आपका स्वागत है। दोस्तों अपने पास ये सैमसंग का वॉशिंग मशीन है जिसमें प्रॉब्लम है कि चालू करने के बाद से सिर्फ आवाज़ आ रहा है। देख रहे हैं, कुछ ऐसे ही आवाज़ आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका बैक कवर खोलेंगे और देखेंगे किस चीज़ का आवाज़ है। कहीं ब्रेक पकड़ तो नहीं रहा है या फिर मोटर क्यों नहीं चल रहा है। मोटर नहीं चल रहा है इसीलिए इतना तेज़ आवाज़ कर रहा है ये। तो हमने बैक कवर हटाया तो ब्रेक तो ठीक था। इसमें ये देखिए, इसका लेग टूटा हुआ था। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले पूरा कवर खोलेंगे, जहाँ जहाँ पेज दिया रहता है इसको खोल के पूरा बाहर निकाल देंगे। मशीन को दो आधे में कर देंगे। एक नीचे पेज दिया रहता है लगा के वो भी निकाल देंगे। उसके बाद इसका ब्रेक का केबल निकाल के फिर हम क्या करेंगे, इसका मोटर के स्पिन वाले मोटर का जो नट दिया रहता है उसको खोल के ड्रम अलग कर देंगे। ये देखिए कुछ इस प्रकार से। उसके बाद मोटर खोलेंगे हम। मोटर हमने चेक किया तो मोटर ख़राब हो गया था, इसमें पानी वानी चला गया था तो मोटर ख़राब है। हम नया मोटर लगाएंगे इसमें, तो जाएंगे मार्केट और नया मोटर लेके आएंगे। कट गए। देखिए इसका लेग ख़राब हो गया था और ये देखिए उसको लेग की वजह से इसका जो स्पिनर है लेग वो भी ख़राब हो गया था। उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको दबा के और निकालेंगे। देखिए कुछ इस प्रकार से होता है ये। और मार्केट से हम ये भी लेके आएंगे और मोटर भी नया लेके आएंगे। ये देखिए हमने नया ला दिया लेग। ये मोटर है, इसको बैठा के अच्छे से इधर की तरफ से ये आ रहा है वैसे ही बैठा देंगे। उसके बाद से क्या करेंगे, हम मोटर टाइट करेंगे। तीनों के तीनों लेग हम बैठा देंगे। पहले नीचे जो गैप बना रहता है देखिए उसी में जाके बैठ जाता है ताकि घूमेगा भी तो लेग नहीं घूमेगा। ये देख रहे हैं बैठ गया सब। अब इसका हम क्या करेंगे, पहले फुल्ली निकालेंगे ऊपर का। फुल्ली निकाल के उस पुराने वाले में बैठाएंगे। उसका जो ब्रेक है वो भी खोल के उसके बाद से पुराने वाले में बैठाएंगे। तो फुल्ली खोलने के लिए पीछे हम पेचकस डाल देंगे और आगे से घुमाएंगे तो ये आसानी से बाहर आ जाता है। बाहर आने के बाद हम क्या करेंगे, इसका ऊपर का जो ब्रेक दिया रहता है ब्रेक वाला पतरा उसको भी खोल के उसमें बैठा देंगे क्योंकि ये नहीं चेंज होता है। देखिए ये बैठ गया। उसके बाद से मोटर बैठा देंगे। नया मोटर है, कंपनी का ही मोटर है ये भी। अब फुली बैठाएंगे इसमें। फुली बैठाने के लिए जहाँ कट बना रहता है जो सामने नट रहता है उसी के सामने बैठ लगा के उसको दबा देंगे तो वो भी इजीली बैठ जाता है। ज़्यादा ठोक पीट ना करे इस पर। बस बैठ गया ये। थोड़ा सा दबा देंगे हाथ से ही और इसको नट को टाइट पहले ही टाइट कर देंगे। इसको नीचे वाले नट को जो फुली में लगता है इसको पहले टाइट करके, ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे नहीं तो क्या होगा ये फट जाता है फुल्ली। अब मोटर को बैठा के इसको तीनों के तीनों पेच लगा देंगे।